तो दोस्तों आज मौसम बड़ा ही सुहाना है दोस्तों। आज निकले हैं टहलने। आज हम जाएंगे। अरे दोस्तों हम तो घूमने निकले थे। ये देखो यहाँ पे तो कलेक्टिंग बाकेट है। अरे भाई इस जगह पे कलेक्टिंग बाकेट। देखो दोस्तों हम तो इस रास्ते से जाने वाले थे। ये भी जंगल का रास्ता है। यहाँ से हम वहाँ तक जाने वाले थे। तो दोस्तों देखो यहाँ पे हमें क्या मिल चुका है। यहाँ पे तो देखो कलेक्टिंग बाकेट के अंदर व्हील्स है, मतलब खिलौना भी है आसपास। ये देखो आज कुछ ज्यादा व्हील्स नहीं है। ये देखो उसके बगल में ही एक छोटू सा प्यारा सा आर्मी वाला जीप कार। ये देखो लिखा हुआ है यहाँ पे आर्मी जीप। यहाँ पे एक ड्राइवर भी है। वाह पीछे एक बंदूक भी है। वाह दोस्तों कितना सुंदर एक आर्मी वाला जीप कार है। देखो पिंक एंड ग्रीन कलर कॉम्बिनेशन में है। ओ नो इसका तो एक व्हील शायद यहाँ से टेढ़ा हो चुका है। तो चलो कोई बात नहीं, हम बाकेट के अंदर रख देते हैं। घर जाके इसे देखेंगे अच्छे तरह से, ठीक है। तो दोस्तों आसपास हमें थोड़ा देख लेना होगा कि यहाँ पे अचानक तो कलेक्टिंग बाकेट मिलना कोई आम बात नहीं है दोस्तों। मतलब खिलौना हो सकता है आसपास। इस साइड में तो नहीं है, तो चलो इस साइड में देखते। अरे देखो यार कहाँ पे खिलौना। ये देखो दोस्तों ये पेड़ तो पूरा खिलौनों से भरा हुआ है। ये देखो यहाँ पे खिलौना। वाह कितना सुंदर लग रहा है दोस्तों। और ये देखो यहाँ पे भी कितना सुंदर खिलौना है दोस्तों। यहाँ पे भी देखो जरा। ये देखो ऊपर भी। अरे दोस्तों कितना सुंदर खिलौना है। और इस साइड में ये देखो। तो दोस्तों सुंदर खिलौना और भी सुंदर लग रहा है। देखो पेड़ के ऊपर। और दोस्तों ये देखो ये भी बहुत ज्यादा ही ऊपर है। तो दोस्तों हम तो आए थे घूमने के साथ साथ देखो हमें मिल चुका है कलेक्टिंग बाकेट और एक खिलौना। और ये तो पेड़ खिलौनों से भरा हुआ। तो कहाँ से शुरुआत करें दोस्तों। सबसे पहले शुरुआत करते हैं यहाँ से। तो दोस्तों देखो ये जेसीबी मुझे ठीक ठाक नहीं लग रहा है। ये एक जेसीबी है। देखो बिल्कुल टूटा हुआ एक जेसीबी है। पर इसका ओह नो मैं तो सोच रहा था कि सभी व्हील इसमें है। देखो दोस्तों यहाँ से एक व्हील इसका गायब है। ये देखो इस साइड से एक व्हील इसका गायब है दोस्तों। और इसका प्रॉब्लम तो मुझे दिखा इस पीछे। ये यहाँ से खुला हुआ था। तो मतलब ये देखो दोस्तों यहाँ पे एक स्क्रू था शायद वो खुल चुका है। कहाँ पे गिरा है। यहाँ पे गिरेगा तो हम ढूंढ ही नहीं पाएंगे क्योंकि इतना घना घास है। यहाँ पे कैसे ढूंढेंगे। तो दोस्तों इसे बाकेट के अंदर ले लेते हैं। ये देखो बाकेट के अंदर एक खिलौना हमने कलेक्ट कर लिया। और दोस्तों आगे ही है और खिलौना। तो चलो ये कौन सा खिलौना है इसे उतर कर थोड़ा देख लेते हैं। देखो कैसे झूल रहा है पेड़ के ऊपर। तो चलो आ जाओ। ये देखो दोस्तों ये तो उतारने का नाम ही नहीं ले रहा था पर उतार लिया हमने। ये देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है पुलिस ट्रक। तो दोस्तों देख सकते हो ये एक पुलिस ट्रक है। पर पुलिस ट्रक का प्रॉब्लम ये देखो पीछे से इसका व्हील गायब है। 2 व्हील था दोस्तों, मतलब 2 गुना 4। तो 4 व्हील था यहाँ पे। वो 4 व्हील पीछे से गायब है। और देख सकते हो दोस्तों ट्रक के पीछे क्रेन है। ये देखो क्रेन का हाथ भी है, मतलब इससे कुछ काम हो रहा था और इसका व्हील टूट गया तो यहाँ पे रखा गया है दोस्तों। तो चलो कोई बात नहीं, हमें मिला है हम बाकेट के अंदर ले लेते हैं। हम इसे रिपेयर करेंगे। ये देखो ओ नो ये तो घूम भी रहा है। अरे दोस्तों ये देखो ये तो घूमकर बिल्कुल सीधा हो चुका है। तो चलो दोस्तों 3 खिलौना कलेक्ट हो चुका है कलेक्टिंग बाकेट के अंदर। और उसके बाद हम उतारते हैं ये वाला खिलौना। ये तो सबसे ऊपर दिख रहा है मुझे। देखो कितना ज़्यादा ऊपर है। तो चलो इसे उतारने की कोशिश करते हैं। तो कहाँ से आएगा। ये देखो ये टहनी तो हमने पकड़ लिया। तो इसे खींचना होगा हमें। ये देखो अरे भाई एक हाथ से हम कैसे उतारे इसे। तो थोड़ा थोड़ा करके आगे बढ़ते हैं। ये देखो ये थोड़ा थोड़ा करके आगे बढ़ा हूँ। और ये देखो ये हमारे हाथ में आ चुका है दोस्तों। ये कौन सा खिलौना है देख लो। ये तो एक टैक्सी है। वाह कितना सुंदर एक टैक्सी मिला है दोस्तों। देख लो बहुत ही बढ़िया कंडीशन में है टैक्सी का। देखो एक भी व्हील इसमें से खुला नहीं है दोस्तों, गायब भी नहीं है। सब कुछ इसमें अटैच्ड है। और इसका कलर कॉम्बिनेशन भी बढ़िया है। वाइट, ब्लैक, सिल्वर एंड येलो कलर। तो दोस्तों इसे भी बाकेट के अंदर रख देते हैं क्योंकि इसका प्रॉब्लम अभी तक हमारी नज़र में नहीं आया है दोस्तों। बाद में अगर आएगा तो आप लोग ज़रूर देख पाएंगे। तो चलो बाकेट के अंदर रख दिया इसे। और इसके बाद किसकी बारी है।
ये देखो यहाँ से तो हम खिलौना उतार लिए, वो देखो आगे और एक खिलौना दिख रहा है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये जंगल का रास्ता है, ये सेफ नहीं है दोस्तों, हमें नीचे की तरफ देखकर आगे बढ़ना होगा क्योंकि साफ हो सकता है यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पे तो कुछ नहीं है, तो चलो ऊपर की ओर देखते हैं। ये देखो ऊपर दिख रहा है, ये कौन सा खिलौना है दोस्तों? ये तो मुझे कौन सा खिलौना है, तो चलो उतार कर ही देख लेते हैं ये कौन सा खिलौना है। ये देखो ये भी हाथ नहीं आ रहा है दोस्तों, इसे भी खींच खींच कर हमें यहाँ से निकालना पड़े। अरे आ जाओ हाथ में भाई, ये देखो हाथ में आ गया। तो चलो यहाँ से ऐसे करके निकाल लेते हैं। देखो कितना पत्ते ये पेड़ के ऊपर से ले लिया दोस्तों, शायद इसे पत्ते की ज़रूरत है इस ड्राइवर को, इस वजह से ये ले लिया इतना सारा पत्ते। और दोस्तों इसका भी प्रॉब्लम है, देखो पीछे का दोनों व्हील ही इसका गायब है। मतलब इसका पीछे का दोनों व्हील हमें ढूंढना होगा और अटैचमेंट भी करना होगा। तो दोस्तों ये एक मिनी ट्रैक्टर है, कंडीशन बढ़िया है। देखो ड्राइवर साहब भी है यहाँ पे, वो जो कि है ड्राइव कर रहा था। ये इसका व्हील शायद खो जाने के बाद यहाँ पे ये था, ये पेड़ के ऊपर। तो चलो इसे भी हम बाकेट के अंदर रख देते हैं। ये देखो बाकेट के अंदर रख दिया। तो टोटल हमने कलेक्ट कर लिए हैं दोस्तों यहाँ से 5 खिलौना। और दोस्तों देखो इस साइड का सभी खिलौना हम तो उतार लिया, यहाँ पे और कोई भी खिलौना नहीं है। तो दोस्तों शाम होने की वजह से थोड़ा लाइट चला गया है। ये देखो दोस्तों यहाँ पर है और एक खिलौना, ये देखो ये कौन सा खिलौना है, इसे ज़रा देखो तो ज़रा कितना सुंदर लग रहा है दोस्तों। देखो पेड़ के ऊपर सच में खिलौना बहुत ही सुंदर लगता है। ये देखो दोस्तों हमने उतार लिया और एक खिलौना, जो कि कुछ पुलिस ट्रक जैसा देखने में लग रहा था इसका कलर कॉम्बिनेशन। पर ये दोस्तों एक ऑयल टैंक का ट्रक है, जिसका टैंक बाकी सब कुछ ठीक ठाक ही है दोस्तों। ये देखो इसमें भी ड्राइवर है, इसका भी प्रॉब्लम दोस्तों पीछे का 4 व्हील खुला हुआ है। देखो पीछे से एक भी व्हील इसमें मौजूद नहीं है, सब कुछ खुला हुआ है। तो चलो इसे हम बाकेट के अंदर रख देते हैं, बाद में इसे हम रिपेयर करेंगे। तो चलो रख दिया। और दोस्तों आसपास ये देखो यहाँ पे और एक खिलौना था, देख अरे भाई साहब मच्छर की आबादी बहुत ही ज़्यादा है यहाँ पे दोस्तों। ये देखो कितना ऊपर तक खिलौना है, जूम कर मुझे दिखाना हो रहा है आप लोगों को। ये देखो दोस्तों यहाँ पे तो हाथ ही नहीं आ रहा है। तो चलो इस टहनी को पकड़ के थोड़ा करके खींचते हैं, सेम प्रोसेस से ही हम इसे उतारेंगे। देखो हाथ में आ चुका है। तो चलो अब कोशिश करना तो बनता है दोस्तों, कोशिश करते रहो, ठीक आ जाएगा। ये देखो दोस्तों आ गया पेड़ के ऊपर से हमारे हाथ तक। तो दोस्तों ये है रोड रोलर। देखो रोड रोलर का कंडीशन कितना ज़्यादा ख़राब लग रहा है दोस्तों, इसका एक भी व्हील नहीं है पीछे का, आगे का रोलर तो है इसमें। ये देखो इसका साइलेंसर, ये देखो स्टीयरिंग, ये देखो सीटिंग कैपेसिटी 1 ही है। ये साइड में बैठने की जगह भी है, कोई बात नहीं आप लोग बैठ पाओगे। और दोस्तों बढ़िया एक खिलौना है, कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ज़्यादा ही बढ़िया है, ब्लैक वाइट रेड ग्रीन येलो सभी कलर का कॉम्बिनेशन है इसमें। तो चलो बाकेट के अंदर रख देते हैं। ये देखो बाकेट के अंदर रख दिया। और एक बार देख लेते हैं आसपास कुछ है क्या। देखो हमने तो बिल्कुल पेड़ को खाली, अरे दोस्तों यही तो भूल गए थे, ये वो टैक्सी से भी ज़्यादा ऊपर है दोस्तों, देख लो कितना ज़्यादा ऊपर है। मुझे तो ये टहनी भी छूना पड़ रहा है दोस्तों बहुत ही कष्ट से। ये देखो दोस्तों यहाँ पे हमने ये वाला टहनी को पकड़ लिया। अब दोस्तों धीरे धीरे करके इसके पास जाना होगा। ये देखो जाते ही हम उतार लिया ये वाला ऑटो रिक्शा को। तो दोस्तों देख लो ऑटो रिक्शा का कंडीशन तो बढ़िया ही लग रहा है देखने में। ये देखो यहाँ से थोड़ा खुल चुका था ये नीचे का पार्ट, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ये पकड़ के पेड़ में टंगा हुआ था दोस्तों। ये देखो ये ऑटो रिक्शा है, कंडीशन बढ़िया ही है, येलो एंड ग्रीन कलर कॉम्बिनेशन में है। देखो सभी व्हील इसमें मौजूद है, कहीं से भी कोई भी पार्ट डैमेज नहीं है, जस्ट ये नीचे का पत्ती थोड़ा खुल गया था दोस्तों, कोई बात नहीं हम रिपेयर भी कर दिए। तो चलो इसे भी अब हम कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लेते हैं। ये देखो दोस्तों कोई भी नहीं सोचा है दोस्तों आज कि हम घूमने निकले थे और हमें इतना ज़्यादा खिलौना मिल जाएगा। तो दोस्तों देखो यहाँ पे कितना ज़्यादा खिलौना है, ये पेड़ तो कमाल का पेड़ है दोस्तों। हमें फिर से आना होगा यहाँ पे, क्या जाने ये तो नया जगह है दोस्तों, इतना बड़ा पेड़ में इतना ज़्यादा खिलौना मिलेगा ये कौन सोच सकता है दोस्तों। हम भी नहीं सोचे थे फिर भी मिल गया दोस्तों, कोई बात नहीं। तो चलो इन सभी को लेकर अटैचमेंट पॉइंट पे पहुँचते हैं और बैठ के अटैचमेंट कर देते हैं।
जिसका जो रिक्वायरमेंट है दोस्तों सब कुछ पूरा कर देंगे। और दोस्तों इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। और हाँ, आपके दोस्त लोगों से ज़रूर शेयर कर देना इन वीडियो को। तो मिलेंगे आप लोगों से अटैचमेंट पॉइंट पे, तब तक के लिए बाय बाय। तो देखो दोस्तों, लेकर पहुंच चुका हूँ सारे खिलौना। तो हम ज़्यादा लेट नहीं करेंगे क्योंकि दोस्तों हम घूमने निकले थे। इतना ज़्यादा खिलौना मिल चुका है दोस्तों, वो भी टूटा फूटा ही है। हम सभी खिलौनों को रिपेयर करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे, ठीक है दोस्तों। ये देखो ड्राइवर साहब अभी भी पत्ता पकड़ के बैठा हुआ है। और दोस्तों ये देख लो, ये है हमारा और एक ट्रक। और दोस्तों ये देखो टैक्सी है यहाँ पे। और दोस्तों यहाँ पे है जेसीबी। और दोस्तों यहाँ पे मिला था हमें एक टायर टूटा हुआ छोटा सा आर्मी वाला जीप कार। तो दोस्तों आज हमें कुछ ज़्यादा खिलौना नहीं मिला है, कम भी नहीं मिला है दोस्तों। ये देखो व्हील का संख्या थोड़ा कम है, तो एक बार काउंट कर लेते हैं हमें कितना खिलौना मिला है। ये देखो यहाँ पे हुआ 1 2 3 4 5 6 7 8, टोटल 8 खिलौना हमें मिला है। कम कहाँ है, बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों फटाफट इन सभी का अटैचमेंट शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं ये वाला खिलौनों से। ये रहा हमारा आज का पुलिस ट्रक, जो कि सबसे नीचे था दोस्तों। ये हमारा हाथ के सामने ही था, जिस वजह से ये हमने सबसे पहले उतारा था पैर के ऊपर से, है ना। तो दोस्तों सबसे पहले इसका व्हील हमें ढूंढना होगा बाकेट के अंदर से। तो ऐसा वाला व्हील कहाँ पे है, तो चलो ढूंढो। ये देखो दोस्तों यहाँ पे तो ऐसा वाला व्हील, ये देखो मुझे 4 दिख रहा है दोस्तों। 4 ही दिखेगा क्योंकि दोस्तों इसका व्हील और इसका व्हील देखो बिल्कुल सेम है ना। अरे ये देखो यहाँ पे खून चूसने वाला कीड़ा भी आ चुका है। ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो, मेरा हाथ में आ चुका है खून चूसने वाला कीड़ा। तो दोस्तों यहाँ पे खून चूसने वाला कीड़ा शायद बहुत ज़्यादा है, जिस वजह से यहाँ पे खून चूसने वाला कीड़ा आ चुका है। तो चलो हमें पकड़ने से पहले हम फटाफट इसे अटैचमेंट शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों ये देखो 2 व्हील यहाँ से ले लिया। ये देखो यहाँ पे आ चुका है 2 व्हील हमारे हाथ में। तो इसे जस्ट घुमा लेना है, घुमा कर यहाँ पे सिंपली हमें बैठाना होगा। ये देखो बैठा दिया। ये देखो यहाँ पे ये एक व्हील अटैच होके घूम भी रहा है। और देखो ये और एक व्हील यहाँ पे अटैच कर दिए। तो दोस्तों ये वाला ट्रक तो बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। और एक चीज़ आप लोगों को दिखाया था तभी, ये देखो ये तो ऐसे घुमा हुआ था ना। ये देखो ऐसे घुमा हुआ था। ये देखो ये 360 डिग्री रोटेट हो पाएगा। देखो बिल्कुल पूरा घूम के फिर से वही जगह पे आ गया। और ये देखो यहाँ पे शायद ये रखने का जगह है इसका हाथ। तो दोस्तों ये कंप्लीट है, इसे हम साइड कर देते हैं। ये देखो साइड कर दिया। अब आते हैं दोस्तों हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट, जो कि है सेम ही अटैचमेंट, क्योंकि दोस्तों इसका और इसका अटैचमेंट सेम ही है। और दोस्तों यहाँ पे ये ऑयल टैंक है, तो बिल्कुल फिक्स्ड है ऑयल टैंक। और दोस्तों इसमें एक सीढ़ी भी दिया गया है जिसकी मदद से ऊपर चढ़ा जाता है। ये देखो यहाँ पे ढक्कन है, ये खोलकर यहाँ से पेट्रोल या डीजल को फिल किया जाता है दोस्तों। और दोस्तों इसका प्रॉब्लम तो हम सॉल्व करेंगे ही, उसके साथ साथ आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ये देखो यहाँ पे हम व्हील चेम्बर में कैसे रख रहे हैं। ये वाला व्हील को रख के हल्के से प्रेस कर देना है। ये देखो प्रेस करते ही ये देखो बहुत बढ़िया तरीके से ये घूम रहा है। तो चलो दोस्तों यहाँ पे देखो ये भी हम अटैच करके ये भी आप लोगों को घुमा कर दिखा दिया। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया 2 खिलौना मिला है हमें। ये भी एक ट्रक ही है जिसमें जस्ट टैंक अटैच किया गया है, जिस वजह से हो चुका है ये ऑयल टैंक का ट्रक। और इसमें जस्ट पुलिस का काम होता है, इस वजह से यहाँ पे दिया गया है पुलिस ट्रक। तो दोस्तों 2 खिलौना रेडी है। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट खिलौना कौन सा होने वाला है। नेक्स्ट खिलौना है जेसीबी। जेसीबी का स्क्रू हमें नहीं मिला है दोस्तों, बाकेट के अंदर कोई भी किसी तरह का स्क्रू ही नहीं है। तो चलो स्क्रू छोड़ के हम आते हैं हमारा असली अटैचमेंट की तरफ, जो कि है इसका व्हील को हमें अटैचमेंट करना होगा। यहाँ पे ये देखो रॉड दिया गया है ना यहाँ पे, तो इस रॉड में जाएगा ऐसा वाला व्हील। तो ऐसा वाला व्हील ये तो नहीं है, ये भी नहीं है दोस्तों। ये देखो मिल चुका है हमें इसका व्हील। तो कितना आसान था देखो। अब देखो इस रॉड में जस्ट, अरे दोस्तों ये तो यहाँ से टूटा हुआ लग रहा है, मुझे तो नहीं लग रहा है दोस्तों कि ये जुड़ पाएगा। तो चलो देख लेते हैं यहाँ पे जुड़ेगा भी या नहीं। तो दोस्तों जुड़ तो गया पर यहाँ से निकल भी गया। तो दोस्तों सिंपल था, सिंपल अटैचमेंट सिंपल तरीके से आप लोगों को दिखाया गया है दोस्तों। तो चलो यहाँ पे हम रख देते हैं जेसीबी को। तो 3 खिलौना यहाँ पे हम रेडी कर दिए। आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट की तरफ, जो कि है हमारा ये रोड रोलर का अटैचमेंट। तो दोस्तों रोड रोलर का व्हील भी ब्लैक है। ये देखो आगे का व्हील ब्लैक है। तो यहाँ पे देखो ब्लैक वाला व्हील और रोड रोलर जैसा दिखने वाला व्हील यहाँ पे ही है। ये देखो ये 2 देखने में बिल्कुल आँख जैसा लग रहा है दोस्तों, है ना, बिल्कुल आँख जैसा लग रहा है, वो भी उल्लू का आँख।
तो चलो दोस्तों इसे हम अटैचमेंट कर देते हैं ये वाला रॉड में। ये देखो यहाँ पे रॉड है, तो चलो ये देखो यहाँ पे रॉड में जस्ट सिंपली हम ये अटैच कर दिए। अब दोस्तों सेकेंड व्हील को भी हम सेम प्रोसेस से ही अटैच करने वाले हैं। ये देखो सेम प्रोसेस से ही हम अटैच कर दिए। और देखो उसके साथ साथ कितना ज़्यादा मच्छर भी आ चुका है यहाँ पे हमारा अटैचमेंट देखने के लिए। तो मच्छर लोग तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया और वीडियो को लाइक भी कर दिया और उसके कम्युनिटी के साथ शेयर भी कर दिया, पर आप लोग अभी तक नहीं किए हो दोस्तों, फटाफट कर दो, सब्सक्राइब करो चैनल को, वीडियो देखते वक्त वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो और पसंद नहीं आए तो ऐसा वाला जो बटन है ना दोस्तों, डिसलाइक वाला बटन भी दबा दो। और दोस्तों आपके दोस्त लोगों की इच्छा शेयर ज़रूर कर देना, तो शेयर करो फटाफट। और दोस्तों हमारा आखिरी वाला अटैचमेंट जो कि है ये वाला मिनी ट्रैक्टर का अटैचमेंट। तो मिनी ट्रैक्टर का प्रॉब्लम क्या था दोस्तों, देख लो। मिनी ट्रैक्टर का प्रॉब्लम था इसका पीछे से 2 व्हील खुला हुआ था। तो दोस्तों इसका व्हील देखो यहाँ पे तो है, ये वाला व्हील ही ट्रैक्टर का व्हील लग रहा है दोस्तों। तो चलो फटाफट इस रॉड में ये वाला व्हील को हम डाल देते हैं। तो देखो दोस्तों डाल दिया। अब दोस्तों घुमा लेना है, ये देखो घुमा भी लिया। अब घुमा कर यहाँ पे इस रॉड में जस्ट ये वाला व्हील को हमें डाल देना है। तो दोस्तों सिंपल अटैचमेंट था। तो हमें ड्राइवर के हाथ से थोड़ा पत्ते को हटा देना है, क्योंकि ड्राइवर को और पत्ते नहीं चाहिए, क्योंकि ड्राइवर छोड़ दिया पत्ते को। तो देख लो दोस्तों ये हमारा ट्रैक्टर भी रेडी है। अब ये चलेगा, इसका काम ये करेगा, इसे हम साइड कर देते। तो दोस्तों यहाँ पे देखो टोटल 5 खिलौना रेडी है और यहाँ पे दोस्तों 3 खिलौना है ना, ये 3 खिलौना बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में है। इसमें कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ इसे छोड़कर इसका एक व्हील यहाँ से टूटा हुआ है। ये टूटा व्हील ग्लू के बिना नहीं चिपकेगा दोस्तों, ये ग्लू की मदद से ही हम चिपकाएंगे। पर अभी तो हमारे पास ग्लू नहीं है, आसपास कोई भी दुकान नहीं है दोस्तों, आसपास सिर्फ जंगल है। तो दुकान से हम ग्लू लाएंगे और इसे अटैच ज़रूर कर देंगे। तो दोस्तों अभी के लिए इसे यहाँ पे छोड़ देते हैं, क्योंकि इसका कंडीशन ठीक ठाक ही है। और दोस्तों यहाँ पे हमें मिला था और एक ट्रैक्सी जो कि बढ़िया कंडीशन में था ही, उसके साथ साथ इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया था। देखो इसे कितना ज़ोर से प्रेस कर रहा हूँ फिर भी ये दब नहीं रहा है। तो सोच सकते हो दोस्तों इसका बिल्ड क्वालिटी कितना ज़्यादा बढ़िया है। तो चलो दोस्तों इसका कंडीशन तो बढ़िया ही था और बढ़िया है भी। तो चलो इसे हम रख देते हैं यहाँ पे, ये देखो रख दिया यहाँ पे। उसके साथ साथ हमें मिला था और ऊपर, ये टैक्सी तो ऊपर था ही, उससे भी ऊपर था ये वाला ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा का कंडीशन भी बढ़िया ही था दोस्तों। जस्ट यहाँ पे ये अटैच था दोस्तों, जिसकी वजह से ये थोड़ा खुल चुका था, तो हम फिर से अटैच कर दिए, जिसकी वजह से ये बिल्कुल ठीक कंडीशन में आ चुका है दोस्तों। तो चलो इसे अब हम साइड कर देते हैं, क्योंकि इसका कंडीशन भी बहुत ज़्यादा ही बढ़िया था। तो दोस्तों देख लो यहाँ पे टोटल 8 खिलौना है, पीछे है 3 खिलौना, आगे है सॉरी दोस्तों पीछे 5 खिलौना और आगे 3 खिलौना, तो मिलजुल कर होता है 8 खिलौना। तो दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए हमेशा हमारे चैनल को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर कर दे। तो मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।